मोबाइल रिपेयरिंग कोर्स, भैया कोर्स तो बहुत छोटा है, लेकिन यकीन मानिए कम समय में, कम मेहनत में इससे बेहतर इनकम वाला कोई कोर्स नहीं, जहाँ बहुत ही बेहतर इनकम का एक सोर्स मिलता है और ये इनकम अपने लोकल बाजार में घर परिवार के साथ में रह के भी किया जा सकता है। तो आप भी बेहतर करियर की तलाश कर रहे हैं, आपने 10वीं 12वीं ग्रेजुएशन कर लिया है और बेहतर करियर, बेहतर कमाई की तलाश कर रहे हैं, मोबाइल रिपेयरिंग कोर्स आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। आज ही जुड़े एके इन्फो इंस्टीट्यूट से, जहां आपको मोबाइल रिपेयरिंग बिल्कुल बेसिक लेवल से लेके माइक्रो चिप लेवल रिपेयरिंग का ए टू जेड कंप्लीट काम आपको बताया जाता है और ट्रेनिंग के बाद आपको सेटल करने में भी मदद किया जाता है। बिजनेस करना चाहें बिजनेस कर सकते हैं, अदरवाइज हम लोग जॉब सुविधा भी देते हैं। तो दिए हुए नंबर पे कॉल करें और डिटेल जानकारी प्राप्त करें।